इसमें अब हम 1 चम्मच शहद ऐड कर लेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो हमारा कहवा रेडी हो चुका है। अगर आप शहद नहीं पसंद करते तो आप इसमें चीनी भी शामिल कर सकते हैं, और अगर आप चीनी भी नहीं शामिल करना चाहते तो आप बग़ैर चीनी और बग़ैर शहद के भी कहवा पी सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम, नूर रेसिपी में एक बार फिर हाजिर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाना सिखा रही हूँ फ्लू के लिए एक बेहतरीन कहवा जो आप आराम से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए जो मैंने चीज़ें ली हैं, 1 कप मैंने पानी का लिया है। यहाँ पे मैंने पत्ती ली है, कहवे की पत्ती। यहाँ पे मैंने 2 दालचीनी ली है, 3 से 4 मैंने ली है इलायची। एक हम पैन ले लेंगे, चूल्हा जला लेंगे। इसमें हम पानी शामिल कर देंगे, 1 गिलास पानी शामिल कर देंगे इसमें। साथ ही साथ इसमें हम शामिल कर देंगे ये दालचीनी, ये इलायची तोड़ के, साथ ही साथ इसमें शामिल कर देंगे हम पत्ती। अब इसको हम हल्की आंच पे पकने के लिए 5 मिनट के लिए रख देंगे। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। कहवा हमारा अच्छे तरीके से जो है वो पक चुका है। अब हम इसको जो है कप में निकाल देंगे। फ्लू के लिए बहुत अच्छा ये कहवा। ज़बरदस्त सा हमारा कहवा रेडी हो चुका है। इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।